हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? तो अभी बस मॉर्निंग के 6 बज रहे हैं सुबह के। बाहर बिल्कुल अंधेरा है और बस सब लोग सो भी रहे हैं। कृषु में उठा रहे हैं, उसका कोचिंग है ना 7 बजे से। कृषु क्यों नहीं सुन रहे हो? और सब लोग मतलब आ भी चुके हैं। इनके दादा दादी भी आए हैं और पापा तो शनिवार को भी आ गए थे। शनिवार को ही रात में सब लोग आए, तो कल मैंने कोई व्लॉग नहीं शूट किया था ना, इसलिए पता नहीं चला किसी को। तो बस अभी चलती हूँ, फटाफट काम स्टार्ट करती हूँ क्योंकि बच्चों का क्लास भी है, ऑनलाइन ही क्लास है। अभी का नहीं है, आज अभी क्या छुट्टी है, पता नहीं क्यों बंद है, लेकिन उसका क्लास कृषु क्लास है, हस्बैंड का ऑफिस भी है। तो चलिए काम स्टार्ट करती हूँ। पहले झाड़ू ही लगा लूँगी, झाड़ू लगा लेती हूँ, कुछ करती हूँ, नहा लेती हूँ, उसके बाद फिर काम स्टार्ट करते हैं। नहा लो ना, जैसे लगता है कि बहुत बड़ा काम ख़त्म हो गया है। को हंसी आ रही है। सच में नहाने बाद लगता है ना कितना बड़ा काम ख़त्म हो गया है। तो चलिए बस पहले बाहर को दिखा देती हूँ, तब अंधेरा हुआ है। रोशनी अब ना मुझे लगा 6:15 या 6:30 के आसपास ही हो रही है। तो चलिए काम धीरे धीरे शुरू करते हैं, वरना फिर लेट होने लगेगा। पता नहीं बहुत ज़्यादा कोहरा है, बिल्कुल एकदम कुछ भी नहीं दिख रहा है। कैसे कोचिंग जाओगे आज? पता नहीं। पता नहीं। नहीं जाऊंगा। नहीं जाओगे? इसीलिए मैं मना कर रही थी कि सुबह की कोचिंग मत करो, शाम का ही रहने दो। बस वो लाइट चमक रही, बाकी घरों नहीं दिख रहे हैं। प्रार्थना कर रहे थे मेरे से, प्लीज। देख रहे हो कितना बिल्कुल धुंध हुआ है, लेकिन हो सके अभी 1 घंटा है ना। 1 घंटा का 1 घंटा नहीं है, आधा घंटा है, हो सके थोड़ा बहुत साफ हो जाए। कुछ नहीं साफ होने वाला। बिल्कुल मानिक चंद की गाय नहीं दिख रही है। मानिक चंद भी नहीं दिख रहा है। मानिक चंद कहाँ दिखेगा तुमको? उसकी गाय नहीं दिख रही है, एकदम धुंध हुआ है, पूरा भरा हुआ धुंध से। बताओ, जहाँ धीरे ठंड खत्म होनी चाहिए वहाँ और बढ़ जा रही है। चलो अंदर, चलो अंदर, चलो। पायल की आवाज़ आ रही है। चुड़ैल आ रही है क्या? इसको पायल की आवाज़ आ रही है। अंधेरा अंधेरा हुआ है, पायल की आवाज़ आ रही, छन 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 छन। यहाँ पे टहल रहा ना, अभी आके आपको मारेगा, चुड़ैल बोल रही हो। अरे तो तुम ही ना बोले कि पायल की आवाज़ आ रही है, चुड़ैल। मेरे से बस बोले पायल की चलो आवाज चलो आ रही है, काम आप ही शुरू ने बोल करो। रहे हो कि चुड़ैल का काम पाती दे शुरू दिया करो ना, किसको। लेट हो जाएगा। एकदम धुंध हुआ रखा है, देखो बहुत ज़्यादा हुआ है धुंध। चलो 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 काम। तो अभी मैंने अपने क्लीनिंग वाले सारे काम कर लिए हैं, झाड़ू सब कुछ लग चुका है और नहा के आ चुकी हूँ। नहाने के बाद मैंने वही पूजा कर ली है, पूजा करने के बाद बस आ गई हूँ किचन में। अब किचन वाले काम जो हैं वो करने हैं। और टाइम ना शायद 7 या 7:30 का हो रहा था, याद नहीं आ रहा मुझे उतना। बस खाना बनाना है क्योंकि वही 8:30 बजे तक हस्बैंड निकल जाएंगे, तो उनको मतलब ना देना रहता है टिफ़िन में ना। तो बस वही फटाफट यहाँ पर तैयारी कर रही हूँ। और तैयारी क्या है, मैंने इतनी फटाफट सब कुछ तैयारी की और सब्ज़ी बना दी थी। रोटियां भी, रोटी सेकी नहीं थी मैंने, सिर्फ आटा लगा के रख लिया था। तो बाद में मैंने कहा कि नहीं ले नहीं जाना है, आज मीटिंग है ऑफिस में, तो लंच दोपहर का लंच वहीं पे होगा। तो मैंने कहा पहले बताते मैं, क्योंकि सुबह का काम पता है क्या होता है, सुबह काम ऐसा होना कि आप 1 सेकेंड मतलब कि आराम नहीं कर सकते हो। बस जल्दी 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 सुबह उठो, घर में जो झाड़ू पोछा करना, सब डस्टिंग वगैरह करना, फिर नहाना धोना करना, मतलब करते करते ना 1 मिनट सुबह का काम में तो बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलता है आपको। बिल्कुल जैसे 10, 11 या 12 बजे तक लगभग जो भी काम सारे ख़त्म होते हैं ना, तब तक जैसे लगता है टाइम नहीं मिलता है बिल्कुल भी। हाँ, वही नाश्ता करने बैठो तो भले अब थोड़ी देर बैठ लो, उसके अलावा तो बिल्कुल टाइम नहीं मिलता है। और बाकी जो दोपहर में चाहे जो शाम के काम होते हैं ना, वो तो आराम से होते हैं, पर सुबह का काम बहुत ही मतलब बहुत ही हड़बड़ हड़बड़ वाला होता है। तो यहाँ मैं सब्ज़ी बना रही हूँ, सब्ज़ी मैं आलू मेथी की बना रही हूँ। और मेथी की सब्ज़ी मुझे बहुत अच्छी लगती है, और मेथी थोड़ी सी ना बारीक बारीक कटी हो ना तो ज़्यादा अच्छी लगती है, पर मुझसे इतनी बारीक कटती नहीं है। क्योंकि जब मोटी मोटी कट जाती है ना, थोड़ा सा क्या होता है ना कि मतलब अजीब सा थोड़ा सा लगता है, पर बारीक कटी होती है ना बहुत ही अच्छी लगती है। पर हाँ, टेस्ट जो मेथी की सब्ज़ी में बनाती हूँ ना, सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। पहले आलू को मैं अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ, उसके बाद उसमें जो सारी चीज़ें डालती हूँ। अभी आपने देखा भी था कि आलू मैं फ्राई करी थी, प्याज वगैरह मैंने कुछ भी नहीं डाला था, प्याज मैं अभी कटी कर रही थी। तो आलू को अच्छे से फ्राई करने के बाद मैं इसमें सारे जो मतलब प्याज मसाले जो भी हैं सारे वो डालती हूँ, उसके बाद मेथी डालती हूँ। बस आटा वाटा फटाफट लगा के रख लेती हूँ यहाँ पर। नहा लिए तुमसे ज्यादा सुंदर है ना, तुम ये फूट पोतती रहती हो। हटो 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 यहाँ से। मैं अभी तो नहा ही चुकी हूँ। नहाने के मेकअप बाद क्यों कर रही हो? मेकअप कहाँ कर रहे हैं यार,
लिपस्टिक की चीज लगा रहे, मेकअप नेचुरल लगाएंगे चीज लो, टूट गया ये तो। ले ज्यादा हो गया था आपके लिए, आधा मैंने लिया। हाँ तो अकेले लगा रही थी ना, अरे क्या जब आप अकेले लगा रही थी। आप अर्धांगिनी नहीं, आधा अंग है ना, लीजिए आराम से। आधा में लगाना चाहिए। लंच सच में नहीं ले जाएंगे, बन गया खाना तो बन ही गया, बैठेंगे मिलेगा खाना आपको। थोड़ा सा वही दे दो, प्लेटों में दे देना। तो अभी खाएंगे ना, 9 बजे निकलेंगे यहाँ तो से। बस बन गया खाना, तो बन गया ना। खाना नहीं खाएंगे, यहाँ भी नहीं खाएंगे, वहाँ भी नहीं खाएंगे। वहाँ है नहीं, मीटिंग तो है ना, नाश्ता बता कर रहे लीजिए, हैं। नाश्ते के लिए तुम बना रहे हो, किस लिए नहीं बना नहीं, रहे तुम हो? नहीं रहने दीजिए, हमें नहीं खाना। सब्जी बन गया है। अरे रहने दीजिए। जो क्लिप अभी आप लोगों ने देखी उसके बाद फिर मैंने कोई क्लिप नहीं ली थी। बस काम सारे में पर थोड़ी देर लेट गई थी, उसके बाद चली गई थी मैं किसी से मिलने के लिए। बाल ऊपर करो ना, कितना गंदा लग रहा है बाल। ऊपर कर ले यार, ऊपर करूं कैसे करूं बता। ये लो लो, कितना गर्म हुआ है। बोलना पूछा मैं, बोले कि तुमसे क्या मतलब। अच्छा ठीक है, शांत रहो। ऊपर से एक ही खाया ये लड़ते हैं सब। और बस उसके बाद चली गई थी किसी से मिलने के लिए, उनकी एनिवर्सरी थी, तो वहीं मैं और सिलू भाभी दोनों लोग गए थे। नहीं, बदमाशी नहीं खाई, अच्छा है। बस चलते हैं अब कहाँ। वैसे बर्तन वगैरह मैं सब करके गई थी, पर अभी चल रही हूँ थोड़ा सा छत पे जा रही हूँ। छत पे जो 1-2 कपड़े हैं उनको लाऊँ। कपड़े वैसे ज़्यादा नहीं है, ये जो सूख गए थे मैं लेती आई थी, एक आँख ही बस होंगे। और उसके पौधों में पानी डालना है, 2-3 दिन हो गए तो पानी डालते पौधों में सूख रहे हैं। और बस आगे जो काम होंगे फिर दिखाऊँगा। अभी चलते हैं ऊपर में। बस अभी आ गई हूँ ऊपर। पानी डालते पता है पौधे एकदम सूख रहे हैं। देखिए चरपाई बाहर है, इसको अंदर रखना है। और एक चीज़ दिखाती हूँ आप लोगों को, कैसा चेहरा हो रहा है। बस सब सारे कपड़े मैं ले गई थी, सिर्फ मेरे ही एक ही बचा है, वो नहीं सूखा था, जो उलन वाला था। बस ये नहीं सूखा था, बाकी सब सूख गए थे। अभी भी नहीं सूखा है ये, पौधे सारे सूखे हुए हैं। इसलिए पानी डाल दो उसमें। और ये देखिए छोटे छोटे से टमाटर कितने अच्छे लग रहे हैं पेड़ में लगे हुए छोटे से। तो बस डाल देती हूँ पौधों में पानी। और इतने ज़्यादा गमले हो गए हैं ना कि 3-4 बाल्टी पानी इसमें लग जाता है डालने में। तो फिर टाइम लग जाता है, मतलब 15-20 मिनट तो लग जाते हैं इनमें, मतलब पानी वगैरह डालने में। और व्लॉग का भी मैं यहीं पे एंड करूँगी वीडियो का, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि आगे मैं कोई क्लिप ले पाऊँगी अब। क्योंकि मोबाइल का क्या है ना कि अधिकतर वो अभी के हाथ में रह रहा है। उसका हमेशा, जैसे आज क्लास तो नहीं थी उसकी मॉर्निंग में, लेकिन ये है कि हाँ स्कूल से जितने भी होमवर्क वगैरह आते हैं ना सब मतलब मोबाइल पे ही जो ऐप है उसका उसमें आते रहते हैं। तो फिर हमेशा मोबाइल लेके अपना होमवर्क वगैरह जो है वो सारा करता रहता है। तो बहुत मुश्किल से मैं मोबाइल लेके अपना जो वीडियो का काम है वो मैं कर पाती हूँ। तो फिर शाम को वो लेके बैठेगा तो फिर मैं आगे कोई क्लिप नहीं ले पाऊँगी। तो इसलिए मैं वीडियो का यहीं पे एंड करती हूँ। तो उम्मीद करती हूँ छोटा सा जो आज का ब्लॉग आप लोगों को पसंद आया होगा। तो प्लीज़ पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिए।